नाने घाट रिवर्स फॉल ये दुनिया का सबसे खूबसूरत वाटरफॉल है जिसका पानी नीचे आने के बजाय ऊपर की ओर चला जाता है। यह अजीबोगरीब जगह नाने घाट पुणे में जुन्नर के पास महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में मौजूद है। मुंबई से लगभग 3 घंटे की दूरी पर मौजूद ये घाट उल्टे झरने यानी रिवर्स वाटरफॉल के लिए दुनिया में जाना जाता है। इस जगह की सुंदरता मानसून सीजन में देखने लायक होती है। उस वक्त पानी ज्यादा होता है और जब झरने से पानी उड़कर ऊपर जाता हुआ दिखता है तो बिल्कुल अलग किस्म का नजारा होता है। इस तरह के और भी फैक्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए। थैंक यू।